अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफ विद मरियम। आज मैंने मरियम की किचन की सीक्रेट रेसिपी आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। वो है सिंधी बेह की रेसिपी। ये सिंधी बेह किस तरह से बनते हैं मैं आपको रेसिपी में बताऊंगी। और ये सिंध की एक सकाफती डिश है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ किस तरह से अपने बेह साफ़ करने हैं। ये बेह आपको किसी भी सुपर मार्केट से या किसी भी सब्ज़ी वाले से मिल जाएंगे। इस शक्ल में होंगे, इसके ऊपर मिट्टी लगी होती है, वो मिट्टी आप रिमूव कर लें और उसके बाद इसको अच्छी तरह से वॉश कर लें। इसकी मिट्टी रिमूव कर लें और उसकी स्किन उतार लें और उसके हेड भी रिमूव कर लें। हम अच्छी तरह से इस बे को साफ़ करके मिट्टी रिमूव करके इस तरह से साफ़ कर देंगे। और उसके बाद हम इसकी एक बारीक सी स्किन होती है इसके ऊपर, वो स्किन रिमूव कर लेंगे इसकी। और अच्छी तरह से इनको बिल्कुल अच्छा सा साफ़ सुथरा बना के उसके बाद इसको 3 हिस्सों में, एक बड़े बे को 3 हिस्सों में और छोटा हो तो 2 हिस्सों में कट कर लेंगे। इस साइज़ के आप पीसेस कर लें। उसके बाद मैंने एक पैन को फुल पानी से भर के गर्म कर लिया है, उसके ऊपर स्ट्रेनर लगा दिया, उसके ऊपर बेह के पीसेस ऐड कर लिए। अब मैं इनको स्टीम पे रख दूँगी 6 घंटे के लिए। आप बीच बीच में देख सकते हैं कि तैयार हो जाएं तो आपको पता चल जाएगा। आप फोर्क को पिक करके देख सकते हैं कि ये गल गए हैं कि नहीं, इस पोजीशन में आ जाने चाहिए। मैंने इनको वक्तन फ़वक्तन चेक किया है, अब ये रेडी हो चुके हैं। और उसके बाद हम इसकी असेंबलिंग करेंगे, मसाले कोट करेंगे इसके ऊपर। मसालों में हमें चाहिए हल्दी, कुटा हुआ धनिया, चाट मसाला, आमचूर पाउडर, लाल कुटी मिर्च, नमक, कोरिएंडर लीव्स और पुदीना लीव्स और ग्रीन चिली। हम इस तरह से बाउल में सेट करके इसके ऊपर दूसरा कोई बाउल सेट करके या फिर ढक्कन दे के हम अच्छी तरह से शेक कर सकते हैं। नहीं तो अगर आपके पास एयर टाइट है तो आप एयर टाइट में सेट करके उसके ऊपर सारे जो लवासमात हैं वो ऐड करेंगे। जैसे जिसमें 1 टेबलस्पून कुटा हुआ धनिया, 1 टेबलस्पून हल्दी, 1 टेबलस्पून चाट मसाला, 1 टेबलस्पून आमचूर पाउडर, 1 टीस्पून कुटा हुआ लाल मिर्च और 1 टीस्पून नमक और हरा धनिया, पुदीना और चॉप्ड हरी मिर्चें ऐड करके अच्छी तरह से एयर टाइट को बंद कर लेंगे। और उसके बाद हम इसको 2-3 मिनट के लिए शेक करेंगे। अच्छी तरह से शेक करना है ज़ोर से कि मसाले अच्छी तरह से कोट हो जाएं। इसकी मसालों की कोटिंग ही सबसे जो इसकी खुसूसियत है वही है। ये लाड़काना की एक ट्रेडिशनल डिश है। पाकिस्तान के सूबा सिंध में लाड़काना डिस्ट्रिक्ट में ये डिश बहुत मशहूर है और जो भी घूमने जाता है तो ये डिश ज़रूर खाते हैं। और बेनज़ीर भुट्टो साहबा का जो आबाई गांव है वो लाड़काना है और वहाँ से इस डिश का ताल्लुक़ है। और ये बहुत पार्टीशन के दौर से भी पहले की डिश है। यहाँ पे बहुत शौक से खाई जाती है। और इस डिश को असल में मटके में बनाया जाता है तो इसलिए इसको मटका बेह भी कहते हैं। और कुछ लोग इसको मिट्टी के बर्तन में, किसी भी बर्तन में बनाते हैं, जैसे मिट्टी की हांडी होती है तो इसका नाम मटके जा बेह या फिर कुन्ने वाला बेह इसको बोला जाता है। ये बहुत ही फेमस डिश है और इंडिया में भी ये बनाई जाती है। जो इंडिया में माइग्रेशन के बाद लोग गए थे यहाँ से सिंध से तो वो लोग अभी भी बनाते हैं और उसको बहुत पसंद करते हैं। जो लोग ये डिश नहीं खाते वो इस डिश को ट्राई करें, अपने घर पे बनाएं और अपना फीडबैक दें। आपको बहुत ही पसंद आएगी और ये बहुत ही टेस्टी और मसालेदार डिश। सिंध में बेह को बहुत पसंद किया जाता है और यहाँ पे स्टीम्ड बेह भी बनाए जाते हैं इस रेसिपी के साथ। और बेह की चाट भी बनती है, वो मैंने दूसरी रेसिपी में बनाई है, वो मैं आपको लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और बेह को पालक के साथ भी बनाया जाता है और बेह को गोश्त के साथ भी बहुत पसंद किया जाता है। ये सिंध की मकामी डिश है और बहुत ही शौक से खाई जाती है। आप ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक दें। और ये देखिए कितनी खूबसूरत डिश है। और ये मैंने इसको न्यूज़पेपर पे सर्व किया है। ये एक उस की याद में कि जब हम बचपन में छोटे होते थे और जब गली में बेह वाला आता था तो हम इस तरह से ही न्यूज़पेपर पे रख के वो सर्व करता था। तो हमारी बहुत खूबसूरत यादें इससे जुड़ी हुई हैं और हम अब इसको अपने घर पे बनाते हैं। आप भी बनाएं, खुद भी खाएं, दूसरों को भी खिलाएं। अल्लाह हाफ़िज़।